क्रैकल्स का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में समझ लेते हैं। क्रैकल्स जो है क्रैकल की ही एक फॉर्म होती है, यानी कि क्रैकल एक वर्ब होती है जिसका इस्तेमाल जब हम प्रेजेंट इन डेफिनेट टेंस में ही, शी, इट या सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ करते हैं तो रूल के अकॉर्डिंग उसके साथ एस लगाते हैं तो क्रैकल्स बनता है। क्रैकल का मतलब होता है चटचटाना। चटचटाना का मतलब होता है कि चटचट की किसी चीज़ में से आवाज़ आना। भड़कना, चरचराना। चरचराना का भी मतलब होता है किसी चीज़ में से चरचर की आवाज़ आना। चिटकना, चिटकना मतलब किसी चीज़ में से चिटकने की आवाज़ आना। जैसे नोट, जो कड़ा नोट होता है या नया नोट होता है तो उसमें हम जब उसको मोड़ते हैं तो कड़कड़ की आवाज़ आती है। या आग में जब हम लकड़ी डालते हैं तो कई बार कुछ लकड़ियों के चिटकने की आवाज़ आती है। इसके अलावा नोट का चटचटाना, चिड़चिड़ाना या बजना को भी क्रैकल कहा जाता है। तो क्रैकल्स का मतलब होता है चटचटाता है या चटचटाती है, भड़कता है, भड़कती है, चरचराता है या चरचराती है, या इसी तरीके से बजता है या बजती है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि एक पल के लिए यह चरचराता है और फिर चुप हो जाता है तो आप कहेंगे इट क्रैकल्स फॉर अ मोमेंट एंड देन फेल्स साइलेंट। इट क्रैकल्स फॉर अ मोमेंट एंड देन फेल्स साइलेंट। या अगर आप ये कहना चाहें कि रेडियो फिर से बजता है या रेडियो फिर से चरचराता है तो आप कहेंगे द रेडियो क्रैकल्स अगेन। द रेडियो क्रैकल्स अगेन। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।